ये हमारे योग प्राकृतिक चिकित्सा G3 राउरकेला सेक्टर 3 का डॉक्टर्स केबिन है। यहाँ पर डॉक्टर्स यहाँ पर आके अपने रोगियों को देखते हैं और साथ में कुछ साहित्य यहाँ पर प्राकृतिक चिकित्सा, पंचगव्य, एक्यूप्रेशर, सिद्ध विज्ञान का और औषधियाँ और रोगियों को देखने के लिए एक स्थान यहाँ पर। और आपके सामने वो श्रीमान जी गोविंद जी यहाँ पर। और ये इंडोर के लिए भी यहाँ पर व्यवस्था किया गया। और ये स्टाफ रूम्स और ये ट्रीटमेंट साइट सामने अगर आप ऐसे चल के आएंगे तो यहाँ पर ट्रीटमेंट साइट आपको मिलेगा, जहाँ पर ये देखिए सबसे पहला सिरोधारा। आइए आप आइए आगे और इसके बारे में बताइए थोड़ा सा, क्या है सिरोधारा, इसको क्या करते हैं सिरोधारा में? सिरोधारा में इसमें आयुर्वेदिक तेल या तर्क सिर पर इसकी धारा देते हैं। 45 मिनट की धारा होती है। एक शारीरिक मानसिक रोगों को बहुत लाभ करता है, क्योंकि सारे रोग मन से आते हैं, मस्तिष्क से आते हैं। डिप्रेशन के लिए बहुत बढ़िया है और जो पैरालिसिस पेशेंट है उनके लिए दोनों रामबाण का कार्य करता है। स्वस्थ व्यक्ति के लिए भी मस्तिष्क को साफ करता है। मस्तिष्क जितना बढ़िया रहेगा हम उतना ही अच्छा हमारा चिंतन रहेगा और मस्तिष्क का स्वास्थ्य पर बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है। ये बेड है सिरधारा, इसमें रोगी लेट जाते हैं और जो रेसिडुअल ऑयल है इधर से कलेक्शन होकर देखिए वो नीचे फिर स्टॉक में चला जाता है और उसको लाके फिर यहाँ पर रिचार्ज करते हैं इस ये पात्र में और फिर बाकी सिर पे जाते हुए ये रोगियों को चिकित्सा किया जाता है। हाँ अच्छा, ये क्या चैम्बर है? ये देखिए पूरा एडवांस गैजेट सामने ला के रखे हैं। हाँ अरे हैंड बाथ है। ठीक है, हैंड बाथ ठीक। क्या फायदा होता है इसमें? स्पॉन्डिलाइटिस को ठीक करता है। हाँ, फुट बाथ जो है घुटने के दर्द को, कमर के दर्द को, दोनों को ठीक करने में अच्छा बात का हाथ है। जी जी। ये हिप बाथ है। हाँ, हिप बाथ जो है हाँ, ठंडे पानी में देने से पेट के समस्त रोगों को ठीक करता है। अच्छा। मधुमेह के लिए उत्तम उपचार है जी। और मोटापे का भी अच्छा उपचार है जी। और कमर दर्द हो तो गर्म पानी का उपयोग करते हैं। जी बोलिए। गर्म पानी में हाँ, थोड़ा सा गर्म पानी रखते हैं। हाँ, और मेरुदंड को इसमें डुबा के रखते हैं। ठीक है, ऊपर रखते हैं जी। तो ये पूरे मेरुदंड के समस्याओं को ठीक करता है, कमर दर्द को, स्पॉन्डिलाइटिस को ठीक करता है और मानसिक विकारों को भी स्पाइनल ठीक करता है। स्पाइनल बात है इसमें एक तरफ गर्म पानी रहता है। हाँ। एक तरफ ठंडा पानी रहता है जी। 5 मिनट गर्म पानी। हाँ। 2-3 मिनट ठंडा पानी जी। इसका देने से हाँ स्पाइन की प्रॉब्लम को ठीक करता है, मेरुदंड के दर्द को ठीक करता है जी। और गर्दन पे पड़ने वाले जल्द से हाँ मानसिक क्षेत्र में भी लाभ करता है। जी जी, बहुत सुंदर, प्रशंसा लाता है। मानसिक रोगियों के लिए भी कारगर है जी। और ये क्या है? ये स्टीम बाथ है। अच्छा, इसमें आदमी अंदर बैठता है। हाँ। सिर का पोर्शन, अच्छा सिर ये ऊपर बाहर रहेगा। अच्छा, एक गिलास ठंडा पानी पी लेते हैं। हाँ। पानी ऊपर से डालते रहते हैं जी और भाप स्नान से पूरे रोम चीजें खुल जाती है। जी जी जी। स्वेदन स्नेहन मालिश के बाद में स्वेदन बड़ा लाभकारी होता है जी। स्नेहन शोधन का युग में जोड़ा है। इधर मालिश करते हैं जी। ये मालिश का बेड है, यहाँ पर रोगियों को सुला के मालिश किया जाता है। और ऊपर में भी आप देखिए बहुत सारे तेल का सिलेक्शन कलेक्शंस हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि इस उम्र में इतना अनुभवी वैद्य, इतना अनुभवी डॉक्टर, इतना अनुभवी प्राकृतिक चिकित्सा साधक हमको मिलना उड़ीसा के अंदर एक रेयर चीज़ है। तो आप इस केंद्र पे आप जरूर आ सकते हैं, G3 सेक्टर 3 राउरकेला उड़ीसा में। और आपका जो भी रोग है, जो कि एलोपैथी में, होम्योपैथी में और बाकी थेरेपी में नहीं ट्रीटमेंट हो पाया, आप हमारे गोविंद जी से संपर्क कर सकते हैं। उनका फिर से नंबर पूछूंगा, आपका पूरा एक बार नंबर बताइए। 7011902056 या फिर आप संपर्क कर सकते हैं 9437580589 या फिर 9938727418। किसी नंबर में भी आप संपर्क कर सकते हैं और यहाँ का लाभ उठा सकते हैं, यहाँ का चिकित्सा ले सकते हैं। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, गैस्ट्रिक, अस्थमा, आर्थराइटिस से लेके कमर दर्द से लेके कई प्रकार के रोगी यहाँ पर, असंभव से असंभव रोगी को हम लोग यहाँ पर चिकित्सा करते हैं। ये महिलाओं का वार्ड है, इधर महिलाएं यहाँ पर चिकित्सा होते हैं अलग और पुरुषों का विभाग अलग है। और महिलाओं का विभाग में भी इस प्रकार के सारे इंस्ट्रूमेंट्स, गैजेट्स जो एडवांस हैं, जो आधुनिक तौर पे बनाया गया है, जो फिजिकल पूरे साफ सफाई, आप देखिए पूरे साफ सफाई का भी कितना ख्याल यहाँ पर रखा जाता है। तो थोड़ा भी कोई कचरा यहाँ पर नहीं है। और ये पूरा साइड्स में ये देखिए इंडोर बेड के लिए भी यहाँ पर व्यवस्था है, रोगी यहाँ पर रह के चिकित्सा लेते हैं। अच्छा,
2 बेड मिट्टी पट्टी के, जी 2 बेड अंदर में मालिश की। जी। फिर और ये महिलाओं का साइड का स्टीम बाथ। स्टीम बाथ बहुत सुंदर और पूरे साफ सुथरा मेंटेन करते हुए रखा गया है। अच्छा, ये एनिमा का साइड है। यहाँ पर एनिमा लेके रोगियों को पेट साफ किया जाता है और यहाँ भी बहुत बढ़िया एनिमा के बारे में यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन लिखा गया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ भी महिलाओं के लिए अलग स्पाइन बाथ और हिप बाथ और साथ में एक अलग यूनिट पे हम लोग अभी आ गए। यहाँ पर देखिए और भी एडवांस गैजेट्स और यहाँ पर भी उनका बहुत सारे एडवांस गैजेट्स, जैसे ये फुल बाथ के लिए रखा गया है, सर्कुलर जेट स्प्रे बाथ और इस प्रकार का यहाँ पर व्यवस्था है। हॉट एंड कोल्ड बाथ पॉइंट्स और फिर ऐसे ही यहाँ पर सर्कुलर स्प्रे जेट स्प्रे बाथ जिसको हम लोग कहते हैं। इसके अंदर से चारों तरफ फुहारे गिरेंगे, ऊपर से भी बहुत स्पीड से पानी गिरता है और ये पाइप से भी गिरता है और बीच में रोगी रख के उनके शरीर में बारिश किया जाता है जल, और इसमें भी उनको फ्रेशनेस एंड बहुत सारे रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। साथ में ये आपके सामने आप देख रहे हैं एक बहुत बड़ा स्टीम बाथ यहाँ भी है और हॉट फुट बाथ ये आउटसोर्स में यहाँ पर रखा गया है। और बहुत विज्ञ और अनुभवी चिकित्सक आपके सामने हमारे ओझा जी साहब, बहुत पुराना है, आज के नहीं है, ये हमारे गुरुजी हैं और एक समय में हमें इनसे सीखने का भी मिला था। तो ये सामने ये क्या बात है, इसके बारे में बताइए गोविंद जी। जेट स्प्रे। अच्छा, इसमें गर्म पानी ठंडा पानी का स्प्रे करते हैं। हाँ। और जहाँ आप खड़े हैं हाँ। वहीं पर पेशेंट खड़ा रहता है। अच्छा। इससे मांसपेशियों को अच्छी बारिश हो जाती है। इस पूरे शरीर में बहुत स्पीड में पानी गिरता है शरीर में, वो वाटर मैसेज टाइप ये है। वाटर मैसेज है। अच्छा। वाटर मैसेज है। हाँ, और तो ये भी एक बहुत एडवांस गैजेट सिस्टम जो कि उड़ीसा में कहीं नहीं है। जी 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 जी, ठीक है, चलिए चलिए। ये इस प्रकार का पूरे फोर्स के साथ ये पानी जाता है और रोगी के शरीर में इसको भिन्न भिन्न जगह में इसको स्प्रे कर दिया जाता है। ये क्या हो गया? अंडर वाटर मैसेज। अच्छा, इसमें क्या होता है? पानी माने बड़े लोक बेटी बसिबो। हाँ, तापरे तो एई आई जो पानी रे मैसेज हबो। पानी के अंदर से वो मतलब बहुत हाई स्पीड में जेट स्प्रे करेगा। क्या इसके बारे में क्या बताएंगे गोविंद जी? ये हमारे शरीर में बीपी को भी कम करने में काम आता है। अच्छा। रिलैक्सिंग है। अच्छा, जितने भी मेंटल प्रेशर आदि हैं सबको ठीक करता है। ओके। पूरा शरीर जल में डूबा रहता है। हाँ। खाली सिर का थोड़ा सा भाग ऊपर रहता है। अच्छा। और सिर में स्प्रे मारता रहता है। अच्छा, ये पॉइंट सब है। स्पाइन में, हाँ, अच्छा। इसमें 15 पॉइंट स्प्रे मारने के हैं हाथों में, पैरों के। अच्छा। और ऊपर से एक व्यक्ति हाँ। इससे मालिश भी करता है। होल बॉडी में वाटर मैसेज हबो। हाँ। ओके, वो पेशेंट को सुला के। ओके, ठीक। और यहाँ पर एक्सरसाइज के लिए, फिजिकल एक्सरसाइज के लिए साइकिल और रनिंग पॉइंट ये सारा यहाँ बना। और यहाँ देखिए कितना बढ़िया योग हेतु एक बहुत अच्छा हॉल, एकदम लंबा हॉल करके योग के लिए और रहने के लिए यहाँ व्यवस्था है। ये कुछ फिजियोथेरेपी का नया मशीन हमारे गोविंद जी लाए हैं। घुटने के लिए। अच्छा, घुटने का दर्द के लिए। हाँ। हाँ, नी पोस्ट ऑपरेशन में जब नी का स्टिफनेस। घुटना खड़ा हो जाता है। अच्छा। मूवमेंट नहीं होता। हाँ। ये मशीन थोड़ा हाँ, मूवमेंट करती है। अच्छा, पर सेटिंग। ठीक है, चलिए, बहुत सुंदर बात। ये और ये हाथ का व्यायाम के लिए, हाथ का व्यायाम जब रोगी यहाँ पर आते हैं तो उनके लिए ये हाथ का व्यायाम के लिए पुली बांध के इसको रखा गया। ये फिजियोथेरेपी सेक्शन है। हाँ और यहाँ पर हमारे पास 5-6 मशीनें हैं। जी वो ट्रैक्शन मशीन है जी, स्पॉन्डिलिटिस के लिए। ठीक है और लोअर बैक पेन के लिए। जी, इसके बाद में अल्ट्रासाउंड। 60 वेव डायथर्मी है हाँ पेन के लिए। ठीक है कमर में दर्द हो, स्पॉन्डिलिटिस हो, और जहाँ भी दर्द हो उसके लिए। जी, एक दो ठो ये जो है मसल स्टिमुलेटर है। और एक मशीन जो है वो अल्ट्रासाउंड बोलते हैं जी, इस तरह से 3-4 मशीनें हैं। और यहाँ पर जो है ये हमारा अच्छा, मोम का स्नान, मोम का जो मोम सेक का करते हैं, ओके, मोम का सेक करने का है। जी जी शेड्स बात बोलते हैं ना, जी, ये है। ठीक। इस प्रकार से ये सेक्शन है। ये आखिरी, इस वीडियो का आखिरी में आप सबको हमारा अनुरोध है, ये दिग्गज प्राकृतिक चिकित्सक और योग और रोगियों का सेवा करने वाले 2 सज्जन बैठे हैं। मेरे बाएं तरफ गोविंद जी और दाहिने तरफ हमारे ओझा भाई जी। तो इनका फ़ोन नंबर तो पहले दोबारा से आपको देना चाहूँगा। आप अपने मुंह से फ़ोन नंबर बताइए। 7011902056। अब फिर से पूछना चाहूँगा, यहाँ पर और क्या क्या रोगियों को आप सेवा चिकित्सा करते हैं? यहाँ पर गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, मधुमेह की बीमारी, पेट के समस्त रोगों को ठीक करते हैं। उसके बाद में कमर दर्द, स्पॉन्डिलिटिस,
दमा की बीमारी, मधुमेह की बीमारी, ये सारे पेशेंट यहाँ पर लाभान्वित होते हैं। आपका जो अनुभव है, सबसे ज्यादा कौन से रोगियों को आप चिकित्सा किए हैं जिसके ऊपर आपका फुल कॉन्फिडेंस है? ऐसा कुछ रोगियों का बताइए, रोगों को बताइए। आजमा पेशेंट हाँ, जो माने सब आजमारे प्रपीड़ित अछंती ठीक है, दीर्घ दिन आजमा ठीक है, से माने मते सुस्थ होई जंती ठीक है, आ केतन डायबिटीज पेशेंट मते सुस्थ बालांस से सुस्थ होई जंती। ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग आ सकते हैं, इस चिकित्सा केंद्र का फायदा उठा सकते हैं। उड़ीसा के अंदर एक बहुत पुराना 40 साल पुराना एक चिकित्सा केंद्र, इसमें आप सबको स्वागत है। आप लोग आके यहाँ का इतना एडवांस गैजेट और ऐसे अनुभवी व्यक्ति आपके सामने हैं। आप इनको फ़ोन करिए, इनको आपका रोगों के बारे में बताइए और इनके आज्ञा अनुसार, इनके इच्छा अनुसार यहाँ पर आके अपना चिकित्सा लीजिए। जय गौ माता, जय गोपाल, जय भारत माता।